तो दोस्तों आ जाइए हमारे पास में होंडा वरना 2023 पेट्रोल गाड़ी है ऑटोमेटिक। तो गाड़ी के अंदर समस्या है ओवर हीटिंग की। ओवर हीटिंग हो रही है बहुत ज़्यादा। और गाड़ी का 10 से 12 किलोमीटर का हम ट्रायल लेते हैं, इतने में गाड़ी पानी फेंक देती है पूरा। फैन हमारा कंटिन्यू चल रहा है, एक बार स्टार्ट होता है उसके बाद बंद ही नहीं होता है, क्योंकि गाड़ी को वो ठंडा ही नहीं कर पा रहे हैं। और दूसरी चीज़, इंजन के अंदर से एक साउंड आ रहा है टक टक वाला, जो कि या तो पिस्टन का साउंड है या फिर किसी चीज़ का, वो चेक करते हैं। और तीसरी चीज़, इसकी स्टार्टिंग बहुत ज़्यादा लेट है। मॉर्निंग में जब स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट नहीं होती है, तो चेक करते हैं इसको। इसके अंदर सबसे मेन समस्या एक थ्रोटल वाल रहता है इलेक्ट्रॉनिक, जो ऊपर एल्बो पे लगा रहता है। जो सादा गाड़ी में हमारा थर्मास्टेट वाल रहता है, जो हीटिंग से ऑन और ऑफ होता है। इसके अंदर इश्यू टेम्परेचर जो टी रहती है हमारी, वो सिग्नल देती है। उस सिग्नल द्वारा वो एसीएम डिसाइड करता है कि कब उसको ऑन करना है, कब ऑफ करना है। वो 3 टाइम मूव करती है। एक हमारा मूव करेगी तो हमारे जो ब्लैक के अंदर जो पानी रहता है गर्म, वो सीधे रेडिएटर में आ जाएगा। और थोड़ा सा नीचे मूव करेगी तो एक नीचे वाली जो बाईपास लाइन रहती है वहाँ चला जाएगा। और फिर तीसरे टाइम घूमेगा तो हमारा एल्बो का वाल्व बंद हो जाएगा। तो वो सबसे ज़्यादा फॉल्ट उसकी तरफ जो इलेक्ट्रॉनिक हमारी वरना फ्लूटिक है, और भी गाड़ियों के अंदर इलेक्ट्रॉनिक वाल्व लगा हुआ है। सबसे ज़्यादा दिक्कत मेरे को उसी वाल्व की देखने के लिए मिली है। तो हम चेक करते हैं। इस गाड़ी के अंदर अभी कंप्रेसर भी आ रहा है, तो चेक करते हैं। इसका हेड भी खोलना पड़ सकता है, तो देखते हैं आगे क्या निकलता है। एक्सीलेटर दिलवा थोड़ा। तो हेड खोला है, हेड खोला है। ज़्यादा नहीं, सिर्फ 2 मिनट हम गाड़ी को स्टार्ट रखते हैं तो ये हमारा पाइप बिल्कुल इतना कड़क हो जाता है जैसे लोहे का पाइप हो। इसमें इतनी गैस भराई जाती है। गाड़ी काफ़ी गर्म हो रही है, पानी भी कम हो रहा है रेडिएटर के अंदर। अभी हमने इतनी देर स्टार्ट रखी, 1-1.5 लीटर पानी भी रेडिएटर के अंदर और चला जाएगा। तो खोलते हैं इसका। 5 मिनट हमने गाड़ी स्टार्ट रखी, समथिंग 2 लीटर पानी कम हो गया हमारे रेडिएटर के अंदर। 1 लीटर हम डाल चुके हैं। भरते पूरा। चल खोल। वाल बोलना वाका पकड़ लो। ये बगल आ गया। ये बताए ना, निशान डाला हुआ है ना इसका। चल गई। इसको चला बड़ा वो लगा ले, इसका वाल ले का एल्बो ये पड़ी। ये हमारा इलेक्ट्रॉनिक वॉल्व, तो ये 3 टाइम मूव करता है। एक पाइप हमारा सीधा रेडिएटर में आ रहा है, एक पाइप हमारा बाईपास नीचे लाइन में जा रहा है, और एक जा रहा है हमारा ऑटोमेटिक गियर के अंदर।
तो ये तीनों तरफ मूव करता है एसीएम की सिग्नल से। तो ये हमें चेक करना ज़रूरी था, क्योंकि मोटर हमारी बंद हो जाती है तब ऐसी समस्या आती है हीटिंग, ओवर हीटिंग की। तो मोटर हमारी चल रही है और जो रेडिएटर में कंप्रेसर आ रहा है वो भी देखते हैं। खोल लो। दो नंबर। तो जो हमारा इंजन में से टक टक वाला साउंड आ रहा था वो हमारा 100% पिस्टन का साउंड था। तो ये पिस्टन पूरे टक टक कर रहे हैं, हमारे सिलू भी कट रहे हैं, ढीले हैं। और अभी इस कंडीशन में अगर हम जो हमारा कंप्रेसर आ रहा है रेडिएटर के अंदर उसका काम करके अगर हम हेड को फिटिंग कर देते हैं तो ये जो टक टक साउंड अभी 50% है तो वो 80% हो जाएगी, क्योंकि आधा कंप्रेसर तो अभी रेडिएटर के अंदर आ रहा है। और जैसे कंप्रेसर लॉक होगा, इंजन का पावर बढ़ेगा तो ये पिस्टन और ज़्यादा आवाज़ करने लग जाएंगे। हाँ, लेकिन गर्म होने की समस्या जो है वो इस पिस्टन से नहीं आएगी, इससे 1% भी फर्क नहीं पड़ेगा। गर्म होने की समस्या क्या है वो आगे चेक करते हैं। तो ये टॉर्क फ्राइवल बाहर करना है हमें। तो इसके 3 बोल्ट रहते हैं नीचे की साइड, यहाँ से 3 बोल्ट 17 नंबर साइज के। ये 3 बोल्ट यहाँ लगे रहते हैं, 1 2 3। वीडियो रोक लो तुम्हारी का। ये वाला एक्स्ट्रा हमारा पूरा फेस हो गया है और ये वाला एक्स्ट्रा भी आउट है। तो चारों पिस्टन की रिंग की गैप बिल्कुल 0 0 है। ऑयल रिंग, टॉप 2 और रिंग कूलर वगैरह हमने फिट कर दिए हैं। रिंग बिल्कुल स्मूथ, 1 और 4। होंडा के पिस्टन डाल रहे हैं हम विथ रिंग, करते हैं पिस्टन फिट। तो चारों पिस्टन हमारे रुक गए हैं। अब कनेक्टिंग की हमें लेंथ चेक करना है। ऊपर ले थोड़ा सा, ठीक है। 2 नंबर और 3 नंबर, थोड़ा सा और, बस ठीक है। चारों कनेक्टिंग हमारे बिल्कुल ओके हैं। CZ टाइमिंग का मेथड हमारा पिस्टन टॉप पे, ये तो कुछ दिन हमारे नीचे हमारा पिस्टन टॉप पे लेने के बाद में यहाँ हमारा डॉट आ गया। और यही हमारा चेन का डार्क निशान।
केम की पोजीशन हमने दोनों इधर करने के बाद में हमारा डॉट आ गया, डार्क निशान आ गया, इधर भी डॉट आ गया और डार्क निशान आ गया। ये एरो का निशान भी है इधर। और ये दोनों पॉइंट मिल गए। बस यही इंजन टाइमिंग है। कैटेलिक कन्वर्टर भी हमारा पूरा फट गया है, मट्टी फट रही है अंदर से उसकी, लेकिन पानी हम मार रहे हैं तो आर पार जा रहा है। ठीक है, लगाते हैं गाड़ी के अंदर। तो ये ऑटोमेटिक गाड़ी है हमारी, तो टॉर्क फ्राइवल बैठाएंगे इसका। बताओ 2 का टीयर है, और 2 अंदर है। अभी 3 बोल्ट कसाएंगे। तो यहाँ सेल्फ के वहाँ से हम 3 बोल्ट कसेंगे। पकड़ कर रखना इंजन को। इधर खींचो तुम्हारे साइड, अंदर में घुमा लगा फंसा इसमें लाके पकड़ना है। थोड़ा कुछ फंसा, कुछ भी ले ला, हीट वीट गियर को फंसा ना। बोल्ट लगा लो। राइल का बोल्ट लगा ले, देखा गया का राविल का बाद में अटकाना, राविल का बाद में अटकाना। जरा से में पत्ती बैंड हो जाएगी अगर वो अटका दिया तो। पहले वो ये चिपका लो, ये चिपका लो, वो तो कसा जाएगा बाद में। इधर सामने का होजिंग का बोल्ट डाले। लॉन्च 2025 मॉडल। एक्सीलेटर मत देना, आयल की लाइट का ध्यान रखना। करो। कर बंद कर, करो स्टार्ट। चलो कर लो, फिटिंग कर लो, अब रेटर वगैरह लगा लो। ये गाड़ी को स्टार्ट रखे हमें समथिंग 2 घंटे हो गए हैं, और ये पाइप भी निकला हुआ ना, तो यहाँ से एक बूंद पानी आया, और जब हम ढक्कन खोल रहे थे तो यहाँ से फुहार बन रही थी कंप्रेसर की। डालो पानी।
चल रहने देगा पूरा ही रहने दे। तो ठीक है दोस्तों, थैंक्स फॉर वाचिंग। तो ट्रायल ले ली है हमने 10-12 किलोमीटर की। गाड़ी वॉशिंग पे तो नंबर लगे हुए हैं यार।